बैक इन द न्यू वीडियो। सो ये वीडियो बेसिकली मेरे जो और ड्रीम है उनके ऊपर है। और आज जैसे कि 28 अप्रैल है और आज से ही नया वाला जो घर है वो शुरू हो गया है बनना। सो आज पूजा हुई और उसके बाद ये सारा काम हुआ। मुझे पता है कि इस वीडियो में कुछ ऐसा मैं ख़ास नहीं दिखाने वाला हूँ, क्योंकि ना तो अभी मेरे पास कुछ ज़्यादा एडिटिंग के इंस्ट्रूमेंट्स हैं और ना ही ज़्यादा कुछ कैमरेज़ हैं। बट मैं अपना पूरा बेस्ट करूँगा ताकि मैं हर एक छोटी से छोटी चीज़ आपको दिखा पाऊँ। और रही बात अच्छे व्यूज़ की, तो वो मैं ट्राई करूँगा कि आपको हर तरीके से अच्छे अच्छे व्यूज़ दे पाऊँ। इस वीडियो में ऐसा कुछ खास नहीं है, पर मेरे लिए वो बहुत खास है, क्योंकि मैं हर एक चीज़ को बहुत खास तरीके से देखता हूँ और अपने किए हुए आज तक के सारे कामों को मैंने बहुत खास तरीके से किया है। सो इस वीडियो से मैं बहुत कुछ सीखूंगा और सिखाने की कोशिश भी करूंगा। और इस पूरी सीरीज़ में जो हमारे घर की सीरीज़ होगी उससे बहुत कुछ सीखूंगा। मुझे बिलीव है कि कुछ भी करने से पहले उसके बारे में पूरी हम जानकारी एक नोट डाउन कर लें, ताकि आने वाले दिन में हमें कोई भी समस्या उस काम के रिगार्डिंग ना हो। सो बेसिकली ये काम जो हुआ है, अब डेली बेसिस पे जो काम होगा वो मैं रिकॉर्ड करूँगा और वो भी आपके सामने ही आएगा। जैसे कि जो मेरा लास्ट वाला मैंने आपको वीडियो दिखाया है, जो मेरा पुराना वाला घर है, जब पूरा वो मॉडिफाई हो रहा था, उसकी वीडियो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, वो भी देख सकते हैं। तो उसका भी मैंने सब कुछ सीरीज़ वाइज डाला था, तो इस वाले घर को भी मैं डालूँगा। और अब एडिटिंग सीख गया हूँ तो कुछ एडिटिंग भी अच्छे से आएगी। और हाँ, 1 जून को बहुत इम्पॉर्टेंट वीडियो आने वाली है। वो वीडियो बेसिकली पूरी मेरे ऊपर है कि मैंने अभी तक की लाइफ में क्या क्या किया है और टिल नाउ मैं क्या कर रहा हूँ और फ्यूचर में मेरे क्या क्या प्लान हैं अपनी लाइफ को लेकर के, और इस लाइफ से मैंने क्या क्या अभी तक सीखा है। सो ये सारी चीज़ें उस वीडियो में है। एक अनटोल्ड स्टोरी है छोटी सी मेरे ऊपर। सो ज़रूर उसका वेट करिएगा और आप देखिएगा जब वो वीडियो आए। सो आज के लिए बस इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो, और अपनी विशेस ज़रूर दीजिएगा कमेंट में, ताकि मैं और अच्छे से काम को कर सकूं। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।